बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपसे जी रेड आइज़ की प्रोडक्शन के बारे में शेयर करूंगा। लोग कहते हैं जी गर्मियों में रेड आइज़ की इतनी अच्छी ब्रीड नहीं आती है जी। जून का लास्ट वीक बहुत ही शदीद गर्मी होती है और बहुत ही लंबे तरीन साल के ये दिन होते हैं। इस शदीद गर्मी में भी देखें ये इनकी प्रोडक्शन माशाल्लाह। मैंने अभी बॉक्स उतारा है, ये 22 जून का दिन है आज, और इनके हेल्थ देखें, साइज़ देखें, बहुत ही अच्छे साइज़ के ये रेड आइज़ क्रीमिनो है, 2 अल्बाइनो रेड आइज़ हैं और एक लटीनो रेड आइज़ स्प्लिट B1 B2 है इनके साइज़, और बहुत ही अच्छी हेल्थ है इनकी।